फ्रेंड्स, आई एम अस्मा। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर। ये चैनल आपके लिए काफ़ी यूज़फुल है। इसमें आप इंग्लिश ग्रामर, इंग्लिश लैंग्वेज एंड इंग्लिश लिटरेचर के बारे में स्टडी करेंगे। ओके, लेट्स स्टार्ट माय वीडियो। आज हम इस वीडियो में आपको फोनिक साउंड्स के बारे में बताएंगे। फोनिक साउंड्स इन इंग्लिश, यानी अंग्रेजी में स्वरों का उच्चारण। आज हम इसमें ओ वोवल के साउंड्स के बारे में बताएंगे। ओ को हम ऑ से की साउंड पढ़ते हैं, जैसे डी ओ जी, डॉग। इसको हमने डॉग थोड़ा ऑ की साउंड पढ़ा है, यानी जब डी और जी यानी दो जो कॉन्सोनेंट है इनके बीच ओ आए, यानी जब दो कॉन्सोनेंट्स के बीच ओ आए तो हम ऑ की साउंड पढ़ते हैं। जैसे एस ओ डबल आर वाई। एस और आर हमारे दो कॉन्सोनेंट हैं, उसके बीच ओ है। सॉरी, इस तरीके से हम पढ़ेंगे। एस ओ एन जी, एस और एन ये भी दो कॉन्सोनेंट है, ओ है तो हम इसको सॉन्ग। सेकंड साउंड है हमारा ओ, जैसे बी ओ एन ई, यानी ओ के बाद एन एक कॉन्सोनेंट है, फिर ई आए तो हम इसे ओ पढ़ते हैं। जब ओ के बाद हमारा एक कॉन्सोनेंट हो फिर ई हो तो हम इसे ओ का साउंड पढ़ेंगे। जैसे बोन हो गया। डी आर ओ एन ई, यानी ओ के बाद एन है जो कॉन्सोनेंट है, फिर ई है तो हम डी ड्रॉन पढ़ेंगे। थर्ड है हमारा एच ई आर ओ, यानी वर्ड के अंत में जब ओ आए, जैसे हीरो, तब भी हम इसको ओ की ही साउंड पढ़ेंगे। जैसे जी ओ क्या हो जाएगा, गो। कि जब एंड में ओ आए तो हम ओ पढ़ते हैं। इसी तरह हमारा थर्ड साउंड है ओ, लेकिन इसको और भी ज़्यादा इसको खींच के पढ़ेंगे, यानी इसका लंबा उच्चारण करेंगे। जैसे यहाँ पे भी डी ओ जी डॉग, यहाँ पे भी हमने इसको ऑ पढ़ा है, लेकिन इस वाले ऑ में हम और भी ज़्यादा स्ट्रेस के साथ खींचेंगे। जैसे सी ओ आर ई, ओ के बाद आर हो, यानी जो कॉन्सोनेंट्स है ओ के बाद वो हमारा आर होना चाहिए, फिर ई होगा तो कॉर। तो बी ई एफ ओ आर ई, इसमें भी ओ के बाद आर है तो हम इसको क्या पढ़ेंगे, बिफोर। एस एच ओ आर ई, इसमें भी ओ के बाद आर है फिर ई है, इसलिए हम इसमें श्योर। फोर्थ है आ, से एल ई डबल एस ओ एन, यानी वर्ड के अंत में ओ एन आना चाहिए। से लेसन, हमने इसे छोटा के साउंड में पढ़ा है। आई एन एस पी ई सी टी ओ आर, ओ आर होगा अगर एंड में तो क्या हो जाएगा, इंस्पेक्टर। इंस्पेक्टर, यानी वर्ड के अंत में ओ आर हो तो हम इसे आर ही के साउंड में पढ़ेंगे, जैसे इंस्पेक्टर। आर आई बी बी ओ एन, रिबन।
इसमें भी लास्ट में ON है, इसलिए इसको भी हमने आ की साउंड में ही पढ़ा है। रिबन। बड़ा ऊ, इसके भी एग्जाम्पल थोड़े कम है, जैसे MOVE, मूव, यानी ओ के बाद अगर हमारा VE हो तो हम इसको बड़ा ओ की साउंड में पढ़ते हैं, जैसे मूव। इसी तरह PROVE, इसमें भी ओ के बाद VE है, इसलिए इसे भी हम बड़ा ओ की ही साउंड में पढ़ेंगे, यानी प्रूव।